मेरे को न्यूर बर्ड्स मेरे से कुछ नाराज लग रहे हैं। वो मुझे देखकर इधर उधर भागते हैं और सारा दिन चिल्लाते रहते हैं। फिर मैंने इनका फीडिंग ट्रे चेक किया और मैंने देखा ये अपना फीड ठीक से नहीं खा रहे हैं। बहुत देर सोचने के बाद मुझे समझ में आ गया इसकी वजह क्या है। इसकी वजह ये गुआवा है। मैं इन्हें वीक में 3 से 4 बार गुआवा देता था। कुछ दिनों से मैं इन्हें नहीं दे पा रहा था। फटाफट से मैंने इनके फ्रूट बाउल में इन्हें गुआवा दिया और ये उस पर टूट पड़े और इनकी सारी नाराजगी खत्म हो गई।